Hello students, good morning. Welcome to class 2nd. Today we do stage 2nd defines. The first define is from plain. The flat area of land is called a plain. जो एरिया फ्लैट होता है लैंड के ऊपर मीन्स फ्लैट लैंड को ही हम प्लेन बोलते हैं. हिल. हाई लैंड इन द शेप ऑफ ट्रायंगल इज कॉल्ड हिल. हिल यानी पहाड़ी, जो छोटी पहाड़ियाँ होती है मीन्स तो जो ज़मीन थोड़ी सी ऊपर की तरफ उठी हुई हो और ट्रायंगुलर शेप में होती है उसे हम हिल कहते हैं. देन माउंटेन. ए वेरी हाई पीस ऑफ लैंड इज कॉल्ड माउंटेन. पहाड़ मीन्स बहुत ऊंचा ऐसा पार्ट जो ट्रायंगुलर शेप में होता है और बहुत ऊंचा होता है धरती से, उसे हम माउंटेन कहते हैं. पीक. पॉइंटेड टॉप मोस्ट पार्ट ऑफ द माउंटेन इज कॉल्ड ए पीक. जो माउंटेन का सबसे ऊंचा और पॉइंटेड पार्ट होता है, सबसे ऊंचा, जिसको हम कहते हैं पहाड़ की चोटी, वह होती है पीक. वैली. लो लाइंग एरिया बिटवीन टू हिल्स और माउंटेन इज कॉल्ड वैली. जो दो पहाड़ों के बीच में या दो छोटी पहाड़ियों के बीच में जगह होती है, दोनों पहाड़ियों के बीच में, उसको हम वैली कहते हैं या इसको हिंदी में खाई भी कहा जाता है. यहाँ की मिट्टी बहुत उपजाऊ होती है. प्लेट्यू. ए रेज्ड पीस ऑफ लैंड विच इज़ फ्लैट ऑन द टॉप इज़ कॉल्ड प्लेट्यू और टेबल लैंड. जो लैंड का रेज्ड पार्ट होता है, जैसे माउंटेन बनता है वैसे ही, लेकिन माउंटेन ऊपर से ट्रायंगुलर शेप का होता है और प्लेट्यू बिल्कुल फ्लैट एरिया होता है ऊपर से. इसका टॉप बिल्कुल प्लेन होता है जिस पे हम लोग अपने घर भी बना सकते हैं, तो उसको हम कहते हैं प्लेट्यू या फिर टेबल लैंड. क्योंकि अगर देखा जाए तो ये एक टेबल की तरह है, ऊपर से प्लेन लेकिन ऊंचा हुआ. फॉरेस्ट. ए लार्ज एरिया ऑफ लैंड थिकली कवर्ड विद ट्रीज, बुशेस एक्सेट्रा इज कॉल्ड फॉरेस्ट. एक ऐसा एरिया जिसके अंदर बहुत सारे ट्रीज, बुशेस और एनिमल्स हों, उसे हम फॉरेस्ट कहते हैं. डेजर्ट. ए लार्ज एरिया ऑफ लैंड विच इज़ वेरी हॉट, sandy and dry place, has very little water and plants is called desert. ऐसी जगह जहाँ पे रेतीली मिट्टी होती है, गर्मी बहुत तेज़ होती है और सूखा पड़ा हुआ रहता है और वहाँ पानी बहुत कम मात्रा में मिलता है और प्लांट्स भी बहुत कम होते हैं, वह डेजर्ट होता है. रिवर. ए बिग कैनल ऑफ फ्लोइंग वाटर इज कॉल्ड रिवर. बहते हुए पानी की बहुत बड़ी सी नाली जिसको हम कहते हैं उसको रिवर कहते हैं. बैंक. टू साइड्स ऑफ द रिवर इज कॉल्ड बैंक. रिवर के दोनों तरफ के किनारे को हम बैंक कहते हैं. ओशियन. वाटर बॉडी बिगर देन सी इज कॉल्ड ओशियन. ओशियन वाटर बॉडी ही होती है, पानी की सोर्स होती है, लेकिन ये सबसे बड़ा होता है और साल्टी वाटर होता है जो हमारे किसी काम का नहीं है. So these defines, learn you these defines and do in your EVS notebook. Thank you.